गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम है शिवम और मैं हूं एक स्टाफ नर्स। आज हम देखेंगे कि मॉनिटर में अलार्म कब करता है और कब हमें अलार्म को देखना रहता है। आज हम देखते हैं इस मॉनिटर में क्या क्या पैरामीटर होता है और इसमें नॉर्मल वैल्यू और अब नॉर्मल वैल्यू में क्या क्या इंडिकेटर देते हैं। आज देखते हैं फर्स्ट हम ईसीजी में हम देखते हैं। फर्स्ट दिया हुआ है कि CG2। यहाँ पे देखते हैं, हम इसमें सेट करते हैं कि ECG लीड कौन सा वाला है। हम मॉनिटर में हमेशा लीड 2 को सेट करके देखते हैं क्योंकि हमें इसी से ही गेन मिलता है। और उसके बाद है हमें ECG2 में अपन सेट कर दिए लीड 2 में। फिर इसमें दिया है ECG गेन रहता है। फिर से आ जाते हैं हम ECG, यहाँ पे ECG आ गए, फिर आ गए ECG गेन में आ गए, फिर इसमें ओके किए। फिर यहाँ पे रहता है ECG गेन 2x 4x या 0.5x 0.25x। तो हम इसे 1x में सेट किए रहते हैं। अगर 2x में किए तो ये वाले ECG के साइड बढ़ जाता है। फिर हम पहले सेट कर देते हैं 1। फिर इसमें रहता है बीप वॉल्यूम। इसमें हम मॉनिटर के वॉल्यूम को सेट करते हैं कि अगर अब नॉर्मल ECG आ रहा है तो कितने वॉल्यूम में हमारा मॉनिटर आवाज करेगा। तो अपन 2 में सेट किए हुए। फिर इसमें बैक आ जाते हैं। फिर आ गए अपना बैक आ गए इसमें। फिर आ गए अपन SpO2 में आ गए। फिर ओके किए। इसमें भी अपन वॉल्यूम सेट करते हैं। यहाँ पे स्पीड दिया हुआ रहता है 25 mm/s। इसमें सेट रहता है। इसमें भी अपन वॉल्यूम सेट कर देते हैं। फिर आ गए अपन यहाँ पे आ गया रेस्पिरेटरी रेट। यहाँ पे ब्लू वाले में आते हैं अपन रेस्पिरेटरी रेट। इसमें प्रेस करते हैं। इसमें भी स्कैन स्पीड 25 लिखा हुआ है, रेस्पिरेटरी गेन 2x लिखा हुआ है। इसमें भी नॉर्मल एबनॉर्मल जो वॉल्यूम रहता है वो सेट रहता है। रेस्पिरेटरी अलार्म्स में आ गए। यहाँ पे रेस्पिरेटरी अलार्म सेट हुआ है। अगर रेस्पिरेटरी रेट 8 से नीचे गया तो अलार्म करने लगेगा हमारा मॉनिटर, या 30 से अबव जा रहा है तो फिर हमारा मॉनिटर अलार्म करने लगेगा। फिर अपन प्रीवियस में आ जाते हैं। फिर आ गया बैक टू मेन्यू। फिर आ गया अपना NIBP। यहाँ पे अपन BP सेट रहता है। यहाँ पे आ गए अपना NIBP में, ठीक है। यहाँ पे ऑटो टाइम रहता है। यहाँ पे गए अपन टाइम में गए। इसमें हम ये जो BP कप है इसमें कब कब हमें कितने मिनट में BP लेना है उसको सेट कर सकते हैं। अभी हमारा मॉनिटर सेट है 30 मिनट में, तो ये हमारा मॉनिटर हम हर 30 मिनट में BP लेगा। इसको हम 15 मिनट में सेट करेंगे तो हर 15 मिनट में BP इन्फ्लेट होगा और सेट BP लेगा हमारे पेशेंट का। इसको किसी भी पैरामीटर में सेट कर सकते हैं। फिर आ गए अपन इसको हमने 30 मिनट में सेट कर देते हैं। फिर आ गए मोड। यहाँ पे मोड आ गया। इसको अपन ऑटो मोड या इस मैनुअल मोड में कर सकते हैं। अगर मैनुअल मोड में करेंगे तो हम अपने अनुसार से BP को इन्फ्लेट करेंगे। यहाँ पे BP का की दिया होता है, उसको प्रेस करेंगे। फिर जब अपन प्रेस करेंगे तभी हमारा कप BP कप इन्फ्लेट होने लग जाएगा। ये अभी हमारा BP कप इन्फ्लेट हो रहा है जिससे हमारा BP मेजर हो जाएगा। फिर BP कप के की को प्रेस करते हैं, फिर स्टॉप कर देते हैं। फिर आगे अपना
यूनिट इन्फ्लेट। फिर यहाँ पे अपना लीकेज दिया होता है। यहाँ पे अपने अगर बीपी का लीकेज होता है ना, बीपी का फॉल्ट दिखाया जाता है या बीपी का फेलियर दिखाता है। ये पूरा वाइटल के बारे में अपन मॉनिटर में देख चुके हैं। इससे मॉनिटर क्या क्या हमें शो करता है इसके बारे में पता चलता है। थैंक यू।